Full video link in. Pin comment. Automatic door light. लेनी है वैसे पॉजिटिव में एलईडी की पॉजिटिव को नेगेटिव एमीटर पे लगा देना है। आप देख सकते हैं हमारी एलईडी ग्लो हो चुकी है। हमें ले लेना है एक मैग्नेट और जिस तरह मैग्नेट करीब लाते हैं हमारी एलईडी ऑफ हो जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसको हम रूम के दरवाजे के साथ भी ला सकते हैं। जैसे डोर क्लोज होगा मैग्नेट हमारे स्विच के करीब आएगा, हमारी एलईडी क्लोज हो जाएगी। और ये दरवाजा खुला हमारे मैग्नेट